मिस्टर दिवाकर आपका कॉल आ रहा है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए मिस्टर दिवाकर, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर दिवाकर, कहाँ पे हो आप? आपका कॉल बहुत ही देर से बज रहा है मिस्टर दिवाकर, प्लीज पिक अप द कॉल। दिवाकर बॉस, किन्हीं को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है, प्लीज अपना थोड़ा सा वक्त निकालिए मिस्टर दिवाकर, और प्लीज जल्द से जल्द कॉल रिसीव कर लीजिए आप, वरना आपका कॉल कट जाएगा। क्योंकि मिस्टर दिवाकर आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। दिवाकर जी जल्दी कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा।